इस गाड़ी को खोल दिया है। हमें आगे की जो कटकट की आवाज आ रही थी वो हमें मिल गई है इसमें, जो कि इसके शॉकर में है। शॉकर की क्या है, स्प्रिंग है ना, जो छोटी है, जिसके कारण इसमें गाड़ी में खड्डे में गिरने के कारण आवाज आती थी। अब मैं खोल के दिखाऊंगा आपको शॉकर। ये मैंने शॉकर खोल दिया है। ऑयल था इसमें।